أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثناء اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا درود و سلام کے بیش بہا نذرانے اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بن کر کے تشریف لائے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید حضرات گرامی قدر معزز دوستو اور بھائیو جادو اور منتر اور علاج کے تعلق سے یہ ہماری دوسری مجلس کا آغاز ہو رہا ہے اور اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر قسم کے بلا اور ہر قسم کے فتنے اور ہر قسم کے فساد سے محفوظ رکھے وقت چونکہ زیادہ گزر چکا ہے اور رات کے 10 بجنے والے ہیں اور ہم آپ کے انتظار میں ہم نے اتنا ٹائم لگایا ہے بہرحال ہم چاہتے ہیں کہ بلا کسی تمہید کے اپنی بات کا آغاز کریں اور آپ کے سامنے مختصر طور پر اور کچھ باتیں رکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری پہلی مجلس جو ہوئی تھی اس میں ہم نے جادو کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں آج میں کچھ مزید باتیں قرآن و سنت سے جادو کے دلائل اور جناتوں کے حاضر کرنے کا طریقہ اور کچھ اور باتیں میں ذکر کروں گا اس کے بعد مزید تفصیلات دوسرے لیکچروں میں آپ حضرات سے بات کریں گے سب سے پہلی چیز آپ اپنے ذہن کو ماضی کی طرف لے چلیں پچھلے لیکچر کی طرف میں نے بتلایا تھا کہ جادوگر اور جن کا چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے بغیر جن کے
जादूगर कभी भी कामयाब नहीं हो सकता है और बगैर जिन के जादू कामयाब नहीं हो सकता है, न जादूगर ही कामयाब हो सकता है। आइए हम इस हकीकत को सबसे पहले ढूंढें कि क्या जादू का वजूद है या नहीं है। हकीकत में जादू मौजूद है और जादू का वजूद है। जादू का वजूद है, जादू का इनकार करने वाले कुरान करीम का इनकार करते हैं, अहादीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं। कुरान करीम से जादू के वजूद पर दलाइल मैं आप हजरात के सामने पेश करूंगा। इससे पहले जिन्न के वजूद के ऊपर दलाइल मैं बयान कर चुका हूं और हकीकत जिन्न और इलाज जो आप हजरात ने लेक्चर सुने हैं पिछले लेक्चर वो कैसेट नंबर 1 में मैंने पूरी तफसील के साथ जिन्न के वजूद के ऊपर कुरान सुन्नत और अकली और नकली सारे दलाइल मैंने आपके सामने पेश कर दिए हैं। उनके दलाइल को सुनने के लिए कि जिन्न है या नहीं है आप हजरात पिछली कैसेटों को सुने और देखें, इंशाअल्लाह ताला आपको तसल्ली होगी। हम जिन वजूद के जादू के वजूद के ऊपर कुछ दलाइल मुख्तसर तौर पर, एक दलील काफ़ी है, दो दलील हदीस और कुरान से हैं, तो बहुत सारे दलीलें लेकिन मैं एक ही दो दलील पे इत्तेफाक करूँगा। कुरान करीम में अल्लाह वहदहू ला शरीक ने जादू के ताल्लुक से इरशाद फरमाया है, قال موسى اتقولون للحق لما جاءكم السحر هذا ولا يفلح الساحرون, कि मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब भी हक तुम्हारे पास आता है तो तुम पूछते हो कि क्या ये जादू है, हालांकि जादू कभी कामयाब नहीं हो सकते। तो इस आयत करीमा से हमें मालूम हुआ कि जादू का वजूद है, ये और बात है हक के मुकाबले में जादू कभी कामयाब नहीं हो सकता है। इसी तरह से कुलौज रबिल फलक, कुलौज रबिल नास, ये सूरतें खुद इस बात की दलील हैं कि जादू का वजूद है। अहादीस में इसकी तफसीलात बहुत सारी मौजूद हैं लेकिन मैं सिर्फ एक लंबी हदीस जो सही बुखारी के अंदर आई हुई है मैं उसके ऊपर इक्तफा करूंगा। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से वो रिवायत मरवी है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि सहरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुल मिन बनी ज़ुरैक युकालु लहु लबीद इब्न अल-आसम। ये बुखारी की रिवायत है और लंबी है, मैं उसका तर्जमा आपके सामने पेश करना मुनासिब समझता हूँ। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनी ज़ुरैक के एक शख्स ने जादू किया जिसका नाम लबीद इब्न आसिम था। यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी हालत हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख्याल गुजरा करता था कि ये काम कर चुके, फला काम कर चुके हैं कि नहीं कर चुके हैं, इस तरह के ख्यालात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुजरते थे, हालांकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम नहीं किया हुआ होता था लेकिन आपको ये ख्याल गुजरता था ये काम कर चुके हैं या नहीं कर चुके हैं। चुनांचे हफ्ते आयशा फरमाती हैं कि किसी दिन या किसी रात का वाकया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ रखते थे, आप मेरे पास मौजूद थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ कर रहे थे। दुआ के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या आयशा, ऐ आयशा, मुझे एहसास हो रहा है कि अल्लाह ताला ने मुझे वो कुव्वत दे दी है जो मैंने इससे अल्लाह तबारक तआला से तलब किया था। मेरे पास दो फरिश्ते इंसानी शक्ल में आए, उनमें से एक फरिश्ता मेरे सर की तरफ बैठ गया और दूसरा फरिश्ता मेरे पांव के पास बैठ गया, तो उनमें से एक ने अपने साथी से कहा, उन दोनों फरिश्तों में से एक फरिश्ते ने अपने साथी से कहा कि मा वजहुर रजुल, इस आदमी को क्या तकलीफ है, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस आदमी को यानी रसूल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या तकलीफ है, तो दूसरे ने जवाब दिया कि मतबूबुन, दूसरे ने जवाब दिया कि इस आदमी को लबीद इब्ने आसिम ने जादू किया है, इसके ऊपर जादू किया गया है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू किया गया है। पहला कहने लगा कि जादू किस तरह से है, किस तरह से जादू किया गया है और किस चीज में जादू किया गया है, तो दूसरे ने जवाब दिया कि कंघी और बालों में और तर खजूर के गूदे में, कंघी में और बाल में और तर खजूर के गूदे में,
जादू किया गया है। तो पहले फरिश्ते ने कहा कि वो किस जगह है, तो दूसरे ने जवाब दिया कि जरवान के कुएं में है। जरवान एक मकाम है, वहां पे कुआं है, उस कुएं में है। चुनांचे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को लेकर के, जब ये वाकया खत्म हो गया, यानी गोया ख्वाब, गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हकीकत बतला दी गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ वहां पर पहुंचे और आपने फरमाया कि ऐ आयशा, उस कुएं का पानी जिसमें जादू करके दबाया गया था, उस कुएं का पानी मेहंदी के रंग का था, जिसे उस कुएं में, जैसे उस कुएं में मेहंदी लगा दी गई हो, मेहंदी मिला दी गई हो, इस तरह का कलर उस कुएं के पानी का था। और हां, कुएं के आसपास खजूर के जो दरख्त थे, उनके सर शैतानों के सर के मानिंद थे, इतना भयानक और इतना खतरनाक वो बाग था। मैंने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने उस जादू को निकाला नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझको सेहत दे दी है, तो मैंने नापसंद किया कि लोगों में किसी ऐसी चीज की खोज करूं जिस चीज में शर और बुराई हो। बस उस जादू को दफन कर दिया गया। इस हदीस को बुखारी ने रिवायत किया है और मुस्लिम ने भी किताबु सलाम बाबु सहर यानी जादू के बाब में रिवायत किया है। असल में यहूदियों की एक साजिश थी पहले ही से, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ वो साजिश किया करते थे, उनकी ये साजिश थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू किया जाए और इस तरह से उनको परेशान किया जाए। और चुनांचे उस खबीस ने जादू किया और तफसीलात आपके सामने आ चुकी हैं। अल्लाह तबारक तआला ने अपने नबी को महफूज रखा और इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इलाज हो गया। अलमुहिम, कहने का मतलब यह है कि इस हदीस से हमें यह मालूम हुआ कि जादू का वजूद है और जादू से लोग मुतासिर होते हैं। कोई शख्स ये इनकार नहीं कर सकता कि जादू सोना या जादू मंत्र ये तमाम सब चीज़ें लगव हैं, बेकार ना, बल्कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू कर दिया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतासिर हुए, तो जाहिर है कि दूसरे लोग क्यों नहीं मुतासिर हो सकते हैं। अब यहाँ एक शुबा मैं आपको बताता चलूँ, एक शुबहे का इजाला करता चलूँ कि कुछ लोग ये सोचते होंगे कि जब नबी के ऊपर जादू किया गया तो इतने दिन बाद रिवायत के अंदर आता, 40 दिन तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये असर रहा और बाद रिवायत में कुछ दिन और आते हैं। अलमुहिम, तो नबुवत और रिसालत भी इससे मुतासिर हुई होगी, हरगिज़ नहीं, बल्कि हकीकत यह है, दूसरी रिवायात में इसकी तफसील आती है, तफसीलात इसकी मौजूद हैं, और उसमें यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बीवी से हमबिस्तरी करने का इरादा करते, तो जब करीब आते अब किसी बीवी से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये महसूस करते कि जैसे कि मैं हमबिस्तरी कर चुका हूँ, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमबिस्तरी नहीं की हुई होती थी। तो इस तरह के दुनियावी तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतासिर होते थे, लेकिन दीनी और शरई तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज़ मुतासिर नहीं होते थे और ना ही आपको किसी किस्म का शुबहा होता था। तो खैर, कहने का मतलब यह है कि इस हदीस से हमें यह मालूम हुआ कि जादू का वजूद है। और इसी तरह से और भी बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आप याद करें जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इश्तनबू सबअल मुबिकात, क्या लोगो, सात तबाह करने वाली चीजों से बचो, सात तबाह करने वाली चीजों से बचो। लोगों ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, वो सात तबाह करने वाली चीजें क्या क्या हैं, कौन कौन सी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करना, अल्लाह तबारक ताला के साथ किसी को शरीक करना, ये ऐसा अमल है जिससे कि आदमी हिलाक और बर्बाद हो जाता है। नंबर दो, जादू करना या कराना, यह ऐसा अमल है जिससे आदमी हिलाक और बर्बाद हो जाए, दोनों। इसी तरह से किसी को नाहक कत्ल करना। नंबर चार, सूद खोरी करना, सूद खाना। नंबर पांच, यतीम के माल को हड़प करना। इसी तरह से नंबर छह, जब मैदान जंग हो और इस्लाम और कुफ्र की लड़ाई हो रही हो तो उसमें तवली व मजहब पीठ फेर करके बाहर भागना, मैदान छोड़ करके बाहर भागना। और नंबर सात, पाक दामन मोमिना औरतों के ऊपर तोहमत लगाना। यह हदीस सही बुखारी के अंदर मौजूद है। तो इस हदीस से भी हमें मालूम हुआ कि जादू का वजूद है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए जादू करने या कराने से बचने का हुक्म सादिर फरमाया है। अब जिस चीज का वजूद ना होता तो आखिर उससे बचने का हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों फरमाते? और इस सिलसिले में मैं आपको बताऊं, बड़ी तफसीलात भी हैं जादू की
قسمیں, یہ قسم وہ قسم, چنانچہ علامہ امام راضی اور دوسرے ائمہ نے اس کی بڑی تشریحات کی ہیں جو علمی چیزیں ہیں. بہرحال جن کا لب لباب اور جن کا نتیجہ یہ ہے کہ جادو کسی بھی طرح کی ہو بہرحال وہ خطرناک ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو جادو نہیں ہوتی ہیں, صرف شعبد بازی ہوتی ہیں, ہاتھ کی صفائیاں ہوتی ہیں لیکن لوگ اسے جادو سمجھتے ہیں, ہے نا. جادوگر یہ جو گلیوں میں, سڑکوں پر, روڈوں پر آپ دیکھتے ہوں گے اپنے شہروں میں, ملکوں میں, کہ وہ کرتے رہتے ہیں, وہ ہاتھ کی اصل میں کچھ صفائیاں ہوتی ہیں لیکن کچھ در حقیقت جادو کی چیزیں ہوتی ہیں. المہم آئیے میں ان تمام سب تفصیلات سے ہٹ کر کے آئیے میں آپ کو کچھ مزید حقیقتیں کی بتاؤں اور اصلی موضوع کے اندر میں داخل ہوں. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جادوگر جن کو کیسے حاضر کرتا ہے, اس کے حاضر کرنے کے کیا طریقے ہیں, کہ جادوگر جو ہوتا ہے وہ جن سے جو کام کرواتا ہے وہ کیسے کرواتا ہے اور اسے حاضر کرنے کے کیا طریقے ہیں. چنانچہ جادو اور جادوگر جو ہوتا ہے اس سے شیطان کا ایک معاہدہ ہوتا ہے, اس سے شیطان کا معاہدہ ہوتا ہے اور وہ معاہدہ یہ ہوتا ہے, یعنی دونوں یہ اس بات کے اوپر متفق ہوتے ہیں کہ جادوگر بعض شرکیہ اعمال کرے گا, یعنی بعض ایسے اعمال کرے گا جو شرک کے اوپر مبنی ہوں گے, اکثر و بیشتر یہی ہوتا ہے, یا بعض ایسے اعمال کرے گا جو صراحتاً کفریہ ہوتے ہیں, تو اس کے بدلے میں شیطان اس کی تابعداری اور اس کی فرما برداری کرے گا اور اس کی خدمت کا بیڑا اپنے سر کے اوپر وہ اٹھا لے گا. اس لیے کہ اس معاہدے کا تعلق براہ راست اس شیطان سے نہیں ہوتا ہے بلکہ شیطان یا جنوں کے سردار, جو قبیلے کے سردار ہوتے ہیں, خاندان کے جو سردار ہوتے ہیں, ان قبیلے کے خاندان اور اس قبیلے کے سرداروں سے اس کا تعلق ہوتا ہے. لہذا قبیلے کا جو لیڈر ہوتا ہے, جنوں کے قبیلے کا جو لیڈر ہوتا ہے, جو شیطان ہوتا ہے, وہ اپنے قبیلے کے کسی بیوقوف اور کسی جاہل آدمی کو اس جادوگر کے حوالے کر دیتا ہے. جب وہ جادوگر صراحتاً کوئی کفریہ اعمال یا شرک کر لیتا ہے اور اس کے بدلے میں اس جادوگر سے مدد طلب کو اس شیطان کے قبیلے سردار سے مدد طلب کرتا ہے, تو وہ قبیلے کا سردار جو جن, وہ کسی بیوقوف ترین آدمی کو اس کے پیچھے لگا دیتا ہے جو اس کے ہر معاملے کی خبر پہنچاتا رہے. مثلاً بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں نا, جیسے آپ گئے تو آپ کی بھینس کدھر گئی وہ بتا دیتے ہیں, آپ کا بیٹا کدھر گیا بتا دیتے ہیں, آپ کی چیز کہاں گائے بھی تو بتا دیتے ہیں, تو ان تمام سب معاملات کی وہ جن ان کو خبر پہنچاتا رہتا ہے کہ یہ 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 اس طرح سے واقعات ہو رہے ہیں, یا دو آدمیوں میں تفرقہ ڈالنا ہے, میاں بیوی میں تفرقہ ڈالنا ہے, یا لڑکے اور لڑکیوں میں محبت کروانی ہے, یا اسی طرح سے جدائی ڈلوانی ہے, دو خاندانوں کو لڑانا ہے, دو اس طرح سے وہ شیطان کام کرتا ہے, ان کو پورا علم ہوتا رہتا ہے. چنانچہ یہ جادوگر, یہ بدماش جو ہوتے ہیں جادوگر, یہ کسی بزرگ ترین شکل و صورت میں اپنا اڈا جماتے ہیں. سب سے پہلا ان کا کام یہ ہوتا ہے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے, کہ یہ جو انسانی جادوگر ہوتے ہیں یہ کسی پیر اور بزرگ کی شکل میں خوب لمبی لمبی داڑھیاں چگے اور خوب بہترین طریقے سے بن ٹھن کر کے اور بڑے پرہیزگار اور ولایت کے درجے کا دعویٰ کرتے ہوئے بیٹھ جاتے ہیں اور شیطان ان کے تابع ہوتا ہے. اب اگر کبھی اور اس کے بعد جو حکم کرتے ہیں شیطان اس کو, وہ جن جو ہے اس کو کرتا رہتا ہے. کبھی کبھی وہ جن جو ہوتا ہے سرکش شیطان, وہ کبھی اس کی نافرمانی بھی کرتا ہے, گستاخی کرتا ہے, تو پھر یہ کیا کرتا ہے جادوگر, یہ اس کے قبیلے کے سردار کو خبر پہنچاتا ہے, اس کو پکارتا ہے, اس کو بلاتا ہے اور پھر اس کے ڈیمانڈ کو پورا کرتا ہے, اور تو پھر زبردستی وہ قبیلے کا سردار اس گستاخ جن کو سزا دیتا ہے یا مارتا ہے اور زبردستی اس کو کہتا ہے تو اس کے ساتھ لگ. اور اس کی مثال ہم دنیاوی طور پہ بھی آپس میں سمجھ سکتے ہیں. ہمارے ملکوں میں جو یہ کیا کہتے ہیں سپاریاں لینے والے گنڈے ہوتے ہیں نا, گنڈے کہ فلانے گنڈے کو دے دو سپاری فلانے کو, تو یہ اکیلے نہیں ہوتے, ان کا پورا گینگ ہوتا ہے, ان کے ساتھ پورا گینگ ہوتا ہے. اور بعض گنڈے تو مشہور گنڈے ہوتے ہیں جو بھائی میرے اوپن ہوتے ہیں, جیسے گاؤلی گینگ ہے تو فلانے گینگ ہے تو فلانے گینگ ہے, ہے نا, اس طرح کے گنڈے مشہور ہیں. اور بعض گنڈے بڑے وائٹ لباس میں ہوتے ہیں, اسی طرح سے بعض جادوگر تو مشہور ہو جاتے ہیں, بھائی جادوگر ہیں, ملچ ہوتے ہیں, یعنی گندے قسم کے ہوتے ہیں, ہندوؤں کافروں اور دوسرے لوگوں میں ہوتے ہیں, بد مذہب ہوتے ہیں, بدعقیدہ ہوتے ہیں, جو مشہور ہیں. لیکن بعض جس طرح گنڈے وائٹ لباسوں میں ہوتے ہیں, جیسے آج ہمارے ملکوں کے لیڈر اور نیتا لوگ, یہ
پرلے درجے کے گنڈے ہیں خبیث, یہ ملک کے خزانوں کو, ملک کے جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو بن بن کر کے وزیر اعظم اور بن بن کر کے منتری اور فلانے منتری وزیر خزانہ بن بن کے لوٹتے, جیسے آج کل ہو رہا ہے ہمارے ملکوں میں جناب علی معروف ہے. تو یہ سفید لباس میں گنڈے ہیں, کون سے لباس میں؟ سفید لباس میں نیتا بنے ہیں نیتا, اور یہ پرلے درجے کے خبیث گنڈے ہوتے ہیں. اور آج کل گنڈوں کو سیٹ ملتی ہے, اب آپ دیکھیں جہاں کہیں الیکشن ہوا, جب تک گنڈا گردی نہیں ہوئی جب تک ووٹ میں کامیابی نہیں ہوتی. اور اس کے بہار ہے فلاں ہے فلاں ہے فلاں, دوسرے ملکوں کو دیکھ لیں, جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کی لاٹھی اس کے بھینس, جس کے دیے میں جتنی جان ہوتی ہے اور جس کے پاس جتنے گنڈے ہوتے ہیں وہ اتنے ہی نمبروں سے اور سیٹوں سے کامیاب ہوتے ہیں. تو غلط کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گنڈے بھی دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک تو بلیک لسٹ میں حکومت کی نظر میں وہ گنڈے ہوتے ہیں, اور ایک لوگ جو بالکل سفید, خود ہی ملک, خود ہی بستی کو جلوایا, خود ہی قتل کروایا, خود ہی سب کچھ کروایا, خود ہی خاندان میں لوٹ کروا دی اور خاندان کو برباد کر دیا, اور پھر اس کی اشک شوئی کے لیے, ان کے آنسو پوچھنے کے لیے کار سے پہنچ گئے, کہاں ہے, ارے ہمارے گھر میں فلانے نیتا آئے تھے بڑے بھاری, حالانکہ وہی سب کچھ کروایا ہے اور وہی پہنچا ہے 10, 20, 200, 500, 1000, 2000 ریلیف دینے کے لیے اور ان کی آنسو پوچھنے کے لیے کہ چلو ان بچوں کی تعلیم و تربیت کا انتظام کریں گے, یہ بستی جو جلا دی ہے دوسرے پارٹی والوں نے ہم اس کو بنوا دیں گے, اس طرح کے وعدے کرتے ہیں. تو اسی طرح سے جنوں میں بھی, اسی طرح انسانوں میں جو جادوگر ہوتے ہیں یہ بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں, کچھ تو گندے قسم کے ہوتے ہیں معروف ہوتے ہیں, لیکن کچھ لوگ بڑے سفید پوش جادوگر ہوتے ہیں, تقوی اور پرہیزگاری کی آڑ میں لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, اور ان کے انڈروں میں, ابھی میں بتاؤں گا کہ ان کی پہچان کیا ہے وہ میں بھی بتاتا ہوں, تو جو ہے کیا کہتے ہیں لوگوں کو تنگ کرتے ہیں اور اپنے غیب دانی کا, اپنی ولایت کا لوگوں کے درمیان ڈنڈی ڈورا پٹواتے ہیں کہ تیرے پیٹ میں کیا ہے, اس کے پیٹ میں کیا ہے, اور تیرے دل میں کیا ہے, تیری بیماری کیا ہے, تجھ نے کیا کھایا ہے, تو نے کیا کیا ہے, یہ جادو فلاں جگہ کیا گیا فلاں, ایسے بتاتے ہیں نا. اور یہ بیچارے جاہل عوام, اللہ انہیں ہدایت دے, یہ ان کے ہاتھ پاؤں چومتے, ارے پیر صاحب تو بڑے پہنچیلے پیر ہیں بھائی, ارے بڑے بھاری بزرگ ہیں, بابا ہیں, چہرہ دیکھتے ہی مرض بتلا دیتے ہیں. اور غلط کہنے کا مطلب ہے میرے بھائی, میرے عزیز, میرے دوست, اس طرح سے جادوگر ہوتے ہیں. اور یہ جادوگر جو ہوتے ہیں نا, میں آپ کو بتاؤں, ان یہ بیچارے اکثر و بیشتر اولاد سے بھی محروم ہوتے ہیں, ان کی زندگی بڑی کڑوی ہوتی ہے, لیکن لوگوں کے سامنے بظاہر پیسہ لوٹنے کے لیے, لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ لوگ بنے ٹھنے رہتے ہیں, لیکن ان کی زندگی بڑی تنگ ہوتی ہے. چنانچہ اور یہ اکثر و بیشتر بیچارے جو جن ہوتے ہیں, یہ سماج کے کچلے ہوئے نچلے طبقے کے لوگ, قبیلے کا سردار ان کو استعمال کرتا ہے, جنوں کے قبیلے کا سردار ان کو. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ یہاں بھی سعودیہ, مملکت سعودیہ کے اندر بھی بعض لوگ ہیرونیوں کی اسمگلنگ کرتے ہیں, پاکستان سے, افغانستان سے, بلانے سے. کچھ لوگ جو ہے کیا کہتے ہیں پیٹ کے اندر ہیروئن رکھ کر کے آتے ہیں, کچھ لوگ سینے کے اندر ہیروئن رکھ کر کے آتے ہیں, کچھ لوگ کسی طرح سے اسمگلنگ کرتے ہیں. کیوں, یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ اسمگلر نہیں ہوتے, بلکہ یہ پیٹ کے لیے, غربت, غریب, سماج کے کچلے ہوئے لوگ, اب ان کے بچے بھیک مانگتے ہیں, بھکاری ہیں, اپنے بچوں کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے ان گینگوں کے ہتھے چڑھتے ہیں, اور وہ پارٹی والے ان کو منہ مانگا پیسہ دیتے ہیں, اور سعودیہ کے اندر جو ہے اللہ انہیں غارت کرے, سعودیہ کے اندر ہیروئن, اسموگل, گانجے, بھنگ اسموگل کرواتے ہیں, اور آخرکار ان کا حشر کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کی, اس کو سلامت رکھے, اس ملک کے لوگوں کو سلامت رکھے, کہ الحمدللہ ان کی پکڑ ہوتی ہے اور ان کی گردنیں کٹتی ہیں, جبکہ پتا ہے سب کو کہ سعودیہ کے اندر ہیروئن یا اسموگل کرنے والوں کے گردنوں کو کاٹ دیا جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی یہ حرکتیں خبیث قسم کے لوگ کرتے ہیں. تو اسی طرح سے جنوں کے اندر بھی, جادوگر کے انڈر میں جو لوگ جن ہوتے ہیں وہ بھی اپنے سماج کے کچلے ہوئے بےچارے غریب لوگ ہوتے ہیں, لیکن اب ان کو سرکشی کرنے پہ مجبور کیا جاتا ہے تو وہ کرتے ہیں. چنانچہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تجربے کار آدمی نے جو یہ کام کرتے ہیں, ان کا واقعہ ہے, وہ بتا رہے تھے کہ ایک عورت کے اوپر ایک جن موجود تھا, تو کہنے لگے کہ میں اس کے علاج کے لیے گیا, تو میں نے اس سے کہا کہ میں نے اس کے اوپر قرآن پڑھنا شروع کیا, تو جب وہ جن اس عورت کے اوپر حاضر ہوا تو اس سے میں نے پوچھا کہ تو اس کے اوپر اس عورت سے تو نکل جا, اس عورت کی سواری چھوڑ دے. اس نے کہا نہیں چھوڑوں گا. اس جن نے کہا میں نہیں چھوڑوں گا اس کی سواری. تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں چھوڑے گا؟ تو اس نے جواب دیا کہ جادوگر مجھے قتل کر دے گا, اگر میں اس کو چھوڑوں گا تو جادوگر مجھے قتل کر دے گا. تو میں نے اس جن سے کہا کہ بھائی تو چھوڑ دے اور ایسی جگہ چلا جا جس جگہ تجھے کوئی نہ پا سکے, تو ایسی جگہ بھاگ جا. تو اس نے کہا میں جہاں کہیں بھی جاؤں گا جادوگر میرے پیچھے کوئی نہ کوئی گنڈا لگا دے گا, جن کو, کسی نہ کسی بدمعاش جن کو لگا دے گا اور مجھے پکڑوا کے مروائے گا.
तो मैंने कहा उससे कि अगर तू सच्चे दिल से तौबा कर ले और इस्लाम कबूल कर ले तो मैं तेरी मदद कर सकता हूँ कि कुछ मुसलमान मोमिनीन जिन्नों को तेरे हमराह लगा दूँ ताकि तू जो है तेरी हिफाजत करें वो लोग। तो उसने कहा कि नहीं। और फिर इसी तरह से उन्होंने कहा कि मैंने उससे कहा कि मैं तुझे कुछ ऐसी कुरान की आयतें सिखा दूंगा कि तू जब पढ़ेगा तो जो जिन गुंडे तेरे पीछे आएंगे वो तुझ तेरे करीब नहीं आ सकते हैं, तुझसे दूर भागेंगे। उसने कहा नहीं, मैं तो इस्लाम कबूल नहीं करूंगा, मैं इस्लाम कबूल नहीं कर सकता, मैं ईसाई हूँ तो मैं ईसाई ही रहूँगा। चुनांचे वो कहते हैं कि मैंने उससे कहा कि ठीक है, फिर तू अगर नहीं निकलेगा तो मैं कुरान पढ़ता हूँ। चुनांचे मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया और वो बड़ा ढीर था और डंडा उठाया और पीटना शुरू किया मैंने उस जिन्न को। बोले जब मैंने पीटना शुरू किया तो उसने कहा अच्छा निकल जाऊंगा, भाग जाऊंगा, भाग जाऊंगा, भाग जाऊंगा, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो छोड़ करके चला गया। तो गलत कहने का मतलब यह है कि इस वाक़े से ये नतीजा निकलता है कि जादूगर जो होते हैं ऐसे ही नहीं कि बस एक के पीछे एक को लगा देते हैं बस, नहीं बल्कि एक को भेजते हैं उसको परेशान करने के लिए, और अगर वो परेशान नहीं करता या भागने की कोशिश करता तो दूसरा पीछे लगा रहता कि अगर ये भागे तो इसको मार डाल, इसको मार डाल। ऐसे गुंडे भी करते हैं इस मुल्क में, हमारे मुल्कों में जो गुंडे होते हैं ऐसे ही होते हैं कि देख ये गुंडा जा रहा है ये फलां को मारेगा, अगर मारेगा मतलब कोई रिश्तेदार है उस गुंडे, अब लीडर जो गैंग का सरदार है गुंडों का, उसने कहा तू जा फलाने अपने सरदार अपने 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 किसी दोस्त को मार डाल, वो मेरे खिलाफ ऐसा ऐसा कर रहा है। अब बेचारा ये क्या करे, ये तो मजबूर है, ये चुनांचे वो गया मारने के लिए, अब इसको क्या मालूम। इधर से पीछे से लीडर ने एक दूसरे गुंडे को लगा दिया, देख अगर ये कहीं इधर उधर भागे या ना मारे तो पीछे से इसको शूट कर दीजिए, खलास मामले खत्म। समझ आ रही है आपको ना। तो इस तरह से होता है गेंग गेंग का होता है, इस तरह से लड़ाई होती है, मार होती है, और इस तरह से मारते हैं एक दूसरे को। तो ऐसे ही जादूगर भी जादू जिन्न को भेजता है परेशान करने के लिए, और उसके पीछे भी अगर वो नहीं तंग करता या छोड़ के भागना चाहता है तो दूसरे को लगा देता है इसको कत्ल कर डाल। पूरा वही सेशन चल रहा है, वही मामला है ये। चुनांचे बहरहाल तो ये वाकया था इस तरह से। अब आइए मैं आपको बताऊं कि जिन जादूगर जिन को हाजिर कैसे करता है। जिन्नात को हाजिर करने के मुख्तलिफ तरीके हैं, मुतअद्दिद उसके तरीके हैं, और सब के सब जितने भी तरीके हैं जो मैं अभी आपके सामने रखूंगा ये सारे के सारे तरीके कुफ्र और शिर्क के ऊपर मबनी, सराहतन कुल्लम कुल्ला कुफ्रिया और शिर्किया ये तरीके हैं। मैं है तो बहुत सारे तरीके लेकिन मैं इंशाअल्लाह ताला सिर्फ 8 तरीकों का जिक्र आपके सामने करूंगा, और हर तरीके में इस्तेमाल किए जाने वाले शिर्क की भी वजाहत और कुफ्र की भी तशरीह आपके सामने मैं बयान करूंगा, ताकि हमारे ये सीधे साधे भोले भाले जो मुसलमान मर्द या मुसलमान औरतें हैं, हमारे समाज और सोसाइटी की जो ये नहीं फर्क कर पाते हैं, जो ये नहीं समझ पाते हैं कि जादूगर कौन है, कैसे करता है, और कुरानी इलाज क्या है और शैतानी इलाज क्या है, इन तमाम सब चीज़ों के बारे में वो फ़र्क नहीं कर पाते हैं, और वो ये नहीं समझ पाते हैं कि किस का ताल्लुक ईमान से है और किस का ताल्लुक शैतान से है, और ये मामला भी पुरपेश होता है कि जो है लोग समझ नहीं पाते हैं। तो आइए मैं इस ताल्लुक से मैं आपको बतलाऊं, और मामला और भी गंभीर और पुरपेश हो जाता है जब जादूगर कभी कभी जोर से कुरानी आयत पढ़ देता है और आहिस्ता आहिस्ता वो जादू के मंत्र पढ़ता है। कभी कभी मामला यहाँ और गंभीर हो जाता है, तो आम अवामुन्नास बेचारे परेशान हो जाते हैं कि जोर से उसने कुरान की आयत पढ़ी और धीरे धीरे वो अपना क्या किया, चुपके से कुछ आयतें दो चीन आयत जाहिर कर दी और बकिया वो मंत्र पढ़ता है। तो मरीज ये समझता है ये माशाल्लाह हजरत जो है कुरान से इलाज कर रहे हैं, अब वो ये बेचारा ये नहीं समझ पाता है कि ये शिर्क है या कुफर है या अंदर क्या करता है, उसको नहीं मालूम होता है। तो आइए मैं इन तमाम सब चीज़ों को पूरा वाज़ह कर दूँ और खोल के आपके सामने रख दूँ, ताकि आपको सही तौर पर मालूम हो जाए कि कुरानी इलाज कैसा होता है और शैतानी इलाज कैसा होता है। यहाँ पर ये जो तरीके मैं बयान करूँगा इसका ये मकसद नहीं है कि नौज़ बिल्ला आप उसके ऊपर अमल करना शुरू कर दें, अल्लाह हमें भी आपको भी किसी को भी इसकी तौफीक न दे। हमारा मकसद सिर्फ बयान करने का यह है ताकि इस तरह के तरीके अगर कोई भी मुत्तकी और परहेजगार बनने वाला आदमी इस्तेमाल करे तो आप धोखा ना खाएं उसके तकवे और परहेजगारी का, ये समझ लें कि ये काफिर और मुशरिक और जादूगर आदमी है,
सिर्फ मुसलमानों को गुमराहियों से बचाने के लिए मैं ये तरीके आपके सामने बयान कर रहा हूँ और मुजरिमों की कारिस्तानियों से आपको मुत्तला कर रहा हूँ। जिन्न को हाजिर करने का पहला तरीका, जिन्न को हाजिर करने का पहला तरीका यह है कि इस तरीके में जादूगर अंधेरे कमरे में दाखिल होता है, फिर आग जलाकर कोई खास किस्म की धुनी, खास किस्म की खुशबू उस आग के ऊपर रखता है। जैसा काम होता है उसी काम की मुनासिबत से वो उस आग के ऊपर खुशबू जलाता है, धुनी जलाता है। अगर उसका मकसद दो आदमियों के दरमियान इलाहदगी करना है, जुदाई पैदा करना है, दुश्मनी डालना है, लड़ाना है, भिड़ाना है, कुछ करना है, पर तो फिर आग के ऊपर बदबूदार किस्म की कोई चीज डालता है जिससे बदबू पैदा होती है। और अगर दो लड़के लड़कियों में मोहब्बत करवाना है, किसी की बीवी किसी के जिम्मे, किसी के किसी के कांटे लगवाना है, जो इस तरह से करते हैं ये खबीस किस्म के लोग, तो उस वक्त जो है, या इसी तरह से मोहब्बत करवाना है या मर्द को उसकी बीवी के करीब करने का जादू, या किसी और किस्म, या किसी जादू किए हुए आदमी के जादू को तोड़ना है, तो उस वक्त खुशबूदार कोई चीज उस आग के ऊपर रखा है और उसकी धुनी देता है। और जब वो धुनी फैलती है कमरे में चारों तरफ, तो फिर वो शिरकिया मंत्र पढ़ना शुरू करता है, जिसमें वो जिन्नों के सरदार की, अब वो मंत्र क्या होते हैं मैं आपको बताऊं, वो मंत्र कौन से पढ़ता है, वो मंत्र क्या होते हैं, वो मंत्र उस जिन्नों के सरदार उस जिन्नों के सरदार की कसमें खाना, उस जिन्न के सरदार की दुहाई देना, जिन्नों के सरदार को पुकारना अपनी मदद के लिए, उनके सजदे करना, उनको खुदाई मकाम देना, उनको उनकी तारीफें करना, ऐसी तारीफें जो अल्लाह के लिए लायक ज़ेबा हैं, यानी ये तमाम सब ज़ाहिर कुफ्रियाँ हैं, ये तमाम सब वो करना शुरू करता है। जैसा कि और ऐसी हालत में वो जो जिन जो जादूगर होता है वो नापाक होता है, क्या होता है, नापाक होता है, मलऊन किस्म का, यानी जिन भी होता है, गंद लपेटे हुए अपने जिस्म के ऊपर होता है, यानी बिल्कुल, यानी समझिए कि नजिस होता है वो मुकम्मल तौर पर। और जब वो इस किस्म के कुफ्रिया कलिमात, कुफ्रिया मंत्र पढ़ करके फारिग होता है, तो उसके सामने कभी कभी उसके सामने कुत्ते की शक्ल में या अधेरे की शक्ल में उस अंधेरे कमरे में उस धुएं के बीच में कोई एक हयूला जाहिर होता है, कुत्ते की शक्ल में या अधेरे की शक्ल में एक हयूला नमूदार होता है, तो वो उसके सामने जादूगर अपना मकसद बयान करता है, फला को फला से लड़ा, फला को फला से लड़ाना है, फला से फला से मोहब्बत करवाना, यानी जैसा भी मकसद होता है उस हयूले के सामने जो शैतान जो अगदहा या कुत्ते की शक्ल में आता है उसको जाहिर करता है। और कभी कभी यूं भी होता है कि जादूगर के सामने कोई चीज जाहिर नहीं होती, सिर्फ एक आवाज आती है, एक आवाज आती है, तो उस आवाज के सामने मुतवज्जे होकर वो अपने मकसद को बयान करता है। और कभी कभी आवाज तो नहीं आती बल्कि जिस शख्स पर जादू करना होता है, जिस शख्स के ऊपर जादू करना होता है उसकी किसी चीज पर वो गिरह लगाना शुरू करता है, उसकी उस चीज के ऊपर गिरह यानी गीठे लगाना शुरू करता है, मतलब उसके बाल या उसके कपड़े या उसकी बनियाइन या उसके रुमाल या उसके पसीने में जो भी कपड़ा भीगा हुआ हो, यानी पसीना लगा हुआ कपड़ा जो उसके जिस्म से, उसके ऊपर गिरह लगाना शुरू करता है और अपना मकसद बयान करना शुरू करता है। तो ये एक तरीका है जिन्न के हाजिर करने का और जादू करने का। इस तरीके पर अगर गौर किया जाए तो चंद चीजें सामने आती हैं। नंबर एक, जिन तारीख कमरों को तरजीह देते हैं, यानी तारीख कमरों को, अंधेरे को पसंद करते हैं। नंबर दो, जिन ऐसी धुनी की बू को अपनी गजा बनाते हैं जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो, यानी ऐसी बू ऐसी धुएं को पसंद करते हैं जिसके ऊपर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो। इसी तरह जिन्नों की कसम खाना और उनसे फरियाद करना, जिन्न से कसम खाना उससे फरियाद करना, यह तो सरासर कुफ्र और सरासर शिर्क है। नंबर चार, जिन्नात नजासत को, गंदगी को, नापाकी को पसंद करते हैं और शैतान नजिस चीजों से करीब होता है, इसीलिए वो जादूगर नजासत को, गंदगी को अपने जिस्मों के ऊपर लपेटे हुए होता है। तो यह एक जिन्नों के हाजिर करने का तरीका है। जिन्नों के हाजिर करने का दूसरा तरीका है ज़िब्ह करना। कोई कबूतर, कोई जानवर, कोई मुर्गा, कोई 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 मुर्गा, कोई बकरा, कोई ऊंट, कोई गाय, कोई बैल,
इसको जैसा कि जिस जिन्न की जैसी मंशा होती है, जिन्न के सरदार की जैसी ख्वाहिश होती है, वो अपनी ख्वाहिश से उस जादूगर को मुत्तला करता है, और इसी तरह से वो जिन्नों का सरदार उस जादूगर को ये भी बतलाता है कि वो मुर्गा सफ़ेद हो या वो बकरा या वो गाय कौन से रंग की हो, कौन से टाइप की हो, कौन से कलर की हो, उस अपने ख्वाहिश के मुताबिक उस जादूगर को बतलाता है। आम तौर पर काले रंग के मुर्गे, काले रंग की चीजें ज्यादा चलती हैं, और ये जिन्न पसंद करते हैं कि काले रंग का या लाल रंग का इस तरह से लाते हैं। तो वो जादूगर मुर्गा मंगाता है मरीज के लोगों से कि ले आओ, या कबूतर मंगाता है या बतख मंगाता है या कोई भी चीज, और उसके ऊपर फिर वो जादूगर बगैर अल्लाह का नाम लिए हुए जिबह करता है, और कभी कभी उसके खून से मरीज को रंगता है, मरीज के ऊपर उसका खून गिराता है, या और कभी ऐसा नहीं भी किया जाता है, कभी कभी रंगा जाता है, कभी नहीं भी किया जाता है, और फिर उस जानवर को ज़बह किए हुए जानवर को किसी खंडर में या किसी वीराने में या किसी कुएं में, किसी भी जगह जहां जिन्नात लोगों का मस्कन होता है, किसी घूर पर, किसी गंदी जगह पर, किसी वीरान बाग में, किसी तालाब पर ले जाके कहता है इसको ले जाकर के वहां फेंक दो, उसे फेंक दिया जाता है, और ऐसा करने पर भी अल्लाह का नाम लिया नहीं जाता है, ना बिस्मिल्लाह किया जाता है। बहरहाल उसके बाद जादूगर अपने घर वापस आकर शिरकिया कलिमात की रट लगाता है, यानी वही शिरकिया कलिमात, वही जिन्नों के सरदार की मदद तलब करता है, और जिन्नों को अपने अहकाम, जब जिन उसके पास आ जाते हैं तो अपने अहकाम सादिर करता है, और इस तरह से जो है क्या कहते हैं वो ये जादू करता है। यहां पर दो तरीके से आदमी शिर्क का मुर्तकिब होता है, एक तो ये कि जिन के नाम पर उसने जानवर ज़बह किया, एक तो शिर्क ये, और दूसरा शिर्क उसने ये किया, दूसरा शिर्क ये किया उसने कि उस जिन्नों के सरदार से वो फरियाद करता है, तो और ये दोनों सरासर शिर्क हैं। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, अल्लाह की लानत होती है उस आदमी के ऊपर जो अल्लाह के सिवा किसी और के नाम के ऊपर ज़बह करे। और उसके बाद में कभी कभी ऐसा भी होता है कि फेंकने के बजाय बाकायदे उसको क्या कहते हैं पकाया जाता है, पका के फिर उसको लोगों में तबर्रुक के नाम पर बांटा जाता है, तो तमाम के तमाम लोग उसको खाते हैं। तो एक तो ये सरासर कुफ्र है और शिर्क है, और फिर गैरों के नाम पर किए ज़बह किए हुए जानवर, ये तमाम सरासर ये हराम हैं और शिर्क हैं। ऐसे जानवर जो अल्लाह के सिवा किसी गैर के नाम पर ज़बह किए जाएं, किसी स्थान पर, किसी मज़ार पर, किसी गुरुद्वारे पर, किसी चबूतरे पर, किसी अलम पर, किसी शड्डे पर, किसी ताजिए पर, किसी भी जगह, समझ रहे हैं, तो ये तमाम सब हराम है। ये जानवर खिंजीर से भी बदतर हैं और इसके अंदर सरासर शिर्क होता है। ये दूसरा तरीका है जो ज़िबह करके जिन्न को राजी और खुश किया जाता है और वो जादू फिर किया जाता है। तीसरा तरीका सिफली तरीका कहलाता है। तीसरा तरीका जिन्नों को हाजिर करने का कौन सा है? सिफली तरीका है, और ये तरीका जादूगरों में सिफली के नाम से मशहूर है। इस तरीके में काफी शयातीन जादूगरों के अंडर में होते हैं, जादूगरों के कब्जे में होते हैं, बहुत सारे शयातीन, बहुत सारे जिन उसकी ताबेदारी और फरमाबरदारी करते हैं और उसके हुक्म को नाफिज़ करते हैं जगह जगह, इसलिए कि ये जादू जो है इसके अंदर बहुत बड़ा कुफ्र और बहुत बड़ा शिर्क होता है, और इसमें जादूगर तमाम कुफ्र और शिर्क की सरहदों को भी फलांग जाता है और सबकत कर जाता है। बहुत बड़ा शिर्क और बहुत बड़ा हराम फेल जादूगर सिफली इलम में करता है, सिफली जादू में करता है। चुनांचे वो कौन सा अमल है जो जादूगर इस सिफली के लिए करता है? वो अमल ये है कि जादूगर कुरान करीम को उठाकर अपने पैरों में जूता बांधता है, अपने पैरों में कुरान करीम को बांधता है नऊज बिल्ला, और फिर उसी बांधे हुए दोनों पैरों में कुरान को बांध करके वो हम्माम यानी लेटरिन के तरफ जाता है, लेटरिन में जा करके और वहां कुफ्रिया कलिमात बैठ करके पढ़ता है। कुफ्रिया कलिमात यानी वही कुफ्रिया कलिमात, वही शैतान को बुलाता है, पुकारता है उसके सजदे, यानी वो शिर्किया और कुफ्रिया कलिमात बकता है वो। फिर बैतुल खला से वापस आकर अपने हुजरे में आता है और फिर जिन लोग हाजिर हो जाते हैं और अपने मकसद को वो बयान करता है उनके सामने, तो फिर तमाम जिन उसकी फरमाबरदारी और उसकी इताअत करने के लिए मुस्तैद हो जाते हैं, क्योंकि वो शैतान है और शैतान ऐसी हरकतें कराने से खुश होता है भाई, जाहिर है। और इस सिलसिले में वो जादूगर फिर कुफ्र करके शैतान का भाई बन जाता है, फिर वो जो करता कहता है वो शैतान उसका वो करते हैं।
इस जादू का ये मकाम है सिफली इल्म, बाद जादूगर दावा करते हैं हमें सिफली इल्म है, तो ये जादू का वो मकाम है जिस तक पहुंचने के लिए बहुत ज्यादा गुनाह करने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन बहुत भयानक थोड़ा ही गुनाह होते हैं, लेकिन बड़े भयानक और खतरनाक किस्म के गुनाह होते हैं। एक तो ये गुनाह जो मैंने अभी आपके सामने बताया, और दूसरा गुनाह ये होता है कि वो जादूगर अपने किसी महरिम और जो उसके ऊपर हराम है, माँ बेटी बहन खाला नानी, ये जो महरिम है जो हराम है उसके ऊपर, उनके साथ वो बलात्कार करता है, उनके साथ वो जिना करता है, और अपनी बेटी अपनी माँ अपने इसके साथ जिना करके वो जादू के इस मकाम और इस मर्तबे के ऊपर वो फाइज होता है। और ये मकसद सिर्फ शैतान को खुश करना होता है, अल्लाह को गाली देकर, शरीयत का इनकार करके, रसूल को गाली देकर के शैतान को वो चुप। अब आप ये सोचते होंगे कि हम लोग तो ऐसा नहीं जानते, हकीकत में आपको बताऊं ये तमाम सब चीजें अंडरलाइन होती हैं, अंडरग्राउंड होती हैं, ओपन नहीं होती हैं, खुली हो तौर पे नहीं होती, ये तमाम सब चीजें जादूगर करते हैं अपने सही अंदर, उसका इल्म किसी को नहीं होता है, वो और वो शैतान वो जानते हैं। तो ये तीसरा तरीका रहा जिन्न के हाजिर करने का। चौथा तरीका जिन्न के हाजिर करने का ये रहा कि इस तरीके में निजासत और गंदगी का तरीका, इसमें क्या होता है, इसमें जादूगर हैज का खून या पेशाब या पैखाना या निफास का खून जमा करता है, और उसके बाद में उसी खून से, उसी गंदगी से, उसी नापाक चीज से, गंदगी से वो कुरान करीम की आयतों को नौज बिल्ला वो लिखता है, तावीज बना करके नौज बिल्ला, और फिर वो कुफ्रिया वजाइफ पढ़ता है और जिन्न को तलब करता है, जिन्न को बुलाता है, फिर जिन्न से जब वो हाजिर होते हैं फिर वो अपना मतलब उनसे बयान करता है, और जाहिर है कि ये भी कुफ्र है सरासर, ये कुफ्र भी वाज़े है, इसकी तशरीह करने की कोई चंदा जरूरत नहीं है। आप हजरात जानते हैं कि कुरान करीम की ये कितनी बड़ी तौहीन है, ऐसा अमल कोई काफिर ही कर सकता है, कोई मुसलमान नहीं कर सकता है कि कुरान करीम का मजाक उड़ाए और इसी तरह से कुरान करीम की इस तरह से वो तौहीन करे। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे इन तमाम सब चीजों से। पांचवा तरीका उल्टा, जिसको कहते हैं उल्टा तनकीस, तरीके तनकीस अरबी में कहते हैं, जिसका मतलब है उल्टा तरीका, उस तरीके उल्टा, वो क्या होता है, इस तरीके में जादूगर खबीज जादूगर जो होता है वो कुरान मजीद को की किसी भी सूरत को इख्तियार करता है या आयत करीमा को, और फिर उसे अलग अलग अलहदा अलहदा उल्टा हरफों में लिखता है। मतलब सूरह फातिहा है उसको उल्टा लिखता है, गैर मखदूब अलहमदालीन से वो नून और फिर इस तरह से उल्टा लिखता है, अलग अलग हरफों को उल्टा करके लिखता है, यानी आखिर से अव्वल तक, फिर वो शिरकिया कलिमात पढ़ता है। और जाहिर है कि कुरान करीम को इस तरह बदलना और इस तरह कुरान करीम की तहरीफ करना गिनतियों की शक्ल में या हरूफ को उल्टा करके और इस तरह से लिखना, और तावीज़ की किताबों में बहुत सारी चीज़ें ये मौजूद हैं, आपको समझ नहीं आएंगी ये हे मीम अलिफ जीम दाल क्या लिखा हुआ है, कुछ समझ में नहीं आ रहा वो और वो असल में वही सब लिखा होता है, वही सब वो क्या होता है लिखा होता है। मेरे पास अभी एक भाई ने किताब ला करके दी है, वो किताब किधर है भाई, उस किताब के अंदर भी तो सब वो चीजें लिखी हुई हैं, और उसका नाम पता नहीं क्या है, क्या रखा गया है, जरा लाए प्लीज, जरा दिखाएं एक सेकंड के लिए। और ये जाहिर है कि कुरान करीम को उल्टा लिखना, कुरान करीम को उल्टा बयान करना, अब लोगों के हाथों में कुरान को निकाल करके ये छोटा छोटा कुरान बनाया गया है, और लोगों को धोखा देने के लिए ये कुछ पंज सूरा और छठा सूरा सातवां सूरा ये सब लिखा जाता है। अब बेचारे जाहिल किस्म के लोग, इन्हें इल्म नहीं होता है कि इन किताबों में क्या क्या चीज़ें होती हैं। अब आपको मैं बताऊं कि एक छोटी सी मिसाल दूं आपको, एक सूरह लिख करके इसके अंदर इसने ये लोग क्या करते हैं कि सूरह यासीन मतलब है, सूरह रहमान है तो उसकी तावीज़ बयान करते हैं। देखें सूरह रहमान है तो ये सूरह रहमान है, सूरह रहमान का खवास बयान किया गया है, और बाकायदे जो है क्या कहते हैं ये तावीज़ गिनती की शक्ल में बाकायदे लिखी गई है। आप देखें इसको गिनती क्या है, 30 30 2 9 6 30 30 9 30 की पता नहीं क्या क्या है, और इसमें लिखा हुआ है कि बहुत सारे चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, लिखा हुआ है कि इस नक्शे को हाजत बरादी के लिखकर गले में बांधें, हाँ तो इसकी बरकत से हाजत पूरी हो जाएगी,
और पता नहीं क्या क्या ख्वाब लिखे गए, सूरह यासीन, सूरह रहमान, इस तरह कुरान को ये लोग बदलने की, ये देखें सूरह नूह, इसको भी कह रहे दुश्मनों पर गलबा हासिल होगा, पता नहीं औरत गले में डाले तो औलाद से मालामाल हो, इस तरह की चीजें इसके अंदर लिखी गई हैं। अब आप बताएं कि अब कुरान करीम को जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है, इसको पंज सूरा शेष सूरा के अंदर छोटे छोटे में दे करके और लोगों को गुमराह किया गया है, और इसी में देखें यह शजरा तैयबा, चिश्तिया, निजामिया, सुलेमानिया, ये तमाम सब चीजें खुराफी सूफियों ने, खबीसों ने जो है क्या कहते हैं इसको लिख लिख करके, दरूद ताज है, दरूद गंजे बहारा है, और पता नहीं कौन अक्सीर आजम है, यह अक्सीर आजम ले सैयदना गौसल आजम इस पे लिखा हुआ है, इस पे लिखा हुआ मुहिद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी का कौल है कि इस दरूद का नाम अक्सीर इस वजह से रखा गया है कि जैसा कि अक्सीर धातों को सोना बना देता है, इसी तरह यह दरूद अपने आमिल के जाहिर को नूरानी और बातिन को रोशन कर देता है। अहले अहलुल्लाह असहाबे तरीकत ने इसके विर्द के लिए जुमे के दिन मुकर्रर किया है, और नामुमकिन हो तो हफ्ता भर में किसी रोज अव्वल से आखिर तक इसको पढ़ें, इससे बातिन पूरा पता नहीं क्या होता है। तो ये तमाम सब लोग जाहिल बेचारे अरबी देख करके और ये समझते हैं कि ये तमाम सब इस्लाम है, ये तमाम सब दीन है। तो मेरे भाई मेरे अजीज, ये तमाम सब कुफ्र है, ये तमाम सब क्या है, कुफ्र है। कुरान का बड़ा बराए नाम नाम लिया गया है और अंदर अंदर कुफ्र और शिर्क या बातें लाला करके उम्मत को गुमराह करने के लिए ये तमाम सब भरी गई हैं। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। तो इस तरह भी लोग गुमराह करते हैं और इस तरह से भी लोग पंच सूरा छठ सूरा फलाने फलाना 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 लिख लिख करके उम्मत के दरमियान फैलाते हैं। तो कुरान करीम को उल्टा लिखना या गिनती में लिखना ये तमाम सब कुफ्र है सरासर। और बड़े बड़े इसके अंदर हकीमुल उम्मत वाल फंसे हुए हैं जनाबे आली, कुरान उठाएं तो शुरू में आपको पूरा अलहमदों का पूरा वो मिलेगा, क्या नंबर नंबरिंग में मिलेगी है? उसका उसको क्या मिलेगा, नंबर में मिलेगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को 786 में लिखा गया है। अब आप बिस्मिल्लाह ना पढ़ें, 786 पढ़ दें, सोचिए आप। अब किसी का नाम अगर किसी का नाम मतलब माजरत के साथ मिसाल के तौर पर सलीम हो, उसका नाम अगर 420 नंबर निकले तो उसे नाम ना ले सलीम ना कहें बल्कि कहें 420 इधर आ, तो वो पसंद करेगा है? किसी का नाम मतलब इतना लंबा हो माशाल्लाह, मतलब हमारे शमसुद्दीन भाई हैं, अब इनका लंबा नाम हो अगर इनका 72,442 निकले तो आप कहें 72,442 इधर आ, तो वो पसंद करेंगे? ये हराम है सरासर। कुरान को बदलना है। जब तुम अपने लिए नहीं पसंद करते हो तो अल्लाह के लिए अल्लाह के कलाम को कैसे बदल रहे हो, कैसे पसंद करते हो? ये सरासर कोई मुहद्दिस हो, कोई हकीमुल उम्मत हो, कोई अल्लामा हो, कोई फकीह हो, कोई भी हो, कुरान करीम हमारे मुल्कों में हिंदुस्तान पाकिस्तान में इस तरह करते हैं और अल्लाह ताला इन्हें हिदायत, मर गए ये, इन मर गए, अल्लाह ताला माफ करे, बस क्या कह सकते हैं। तो ये तरीका उल्टा कुरान करीम को लिखने का ये भी है, तो ये भी कुफ्र है सरासर। करने वाले काफिर हैं और करने वाले दायरे इस्लाम से खारिज है अगर बगैर तौबा के वो मर गए हों तो। छठा तरीका सितारों का तरीका है, सितारों का कहते हैं ना, फलाने बुर्ज में फलाना सितारा दाखिल होगा तो फलाना काम होगा, फलाना सितारा होगा तो ये पेपरों में अखबारों में भी आएंगे, तुम्हारा सितारा क्या है, तुम्हारा सितारा क्या है, अखबारों में देखते हैं तुम्हारा बुर्ज, तुम्हारा सितारा फलाना बुर्ज में है, या पीरों के पास जाओ, फकीरों के पास जाओ, इन जादूगरों के पास, तो कहते हैं जी फलाने टाइम आओ तो फलाना सितारा जब फलाने में दाखिल होगा तो ये तुम्हारा काम होगा। ये सरासर शिर्किया आमाल होते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें इस तरीके को इंतजार का नाम दिया जाता है, सितारों के तरीके को इंतजार का नाम दिया जाता है, इसलिए कि जादूगर किसी खास सितारे के तुलू होने का इसमें इंतजार करता है, फिर वो जादूगर वजायब के जरिए उस सितारे को पुकारता है, उस सितारे को आवाज देता है, उस सितारे के बाद कभी कभी इतने गड्ढे में खड़े होकर के, कभी समंदर में खड़े होकर, कभी नदी में खड़े होकर आसमान की तरफ उस सितारे को इंतजार करता है निकलने का, और फिर ऐसे ऐसे पुकारता है उस सितारे को जो शिर्क और कुफ्र के ऊपर वो बातें मबनी होती हैं। चुनांचे उसे फिर वो शैतान ऐसा शऊर देता है, उसे ऐसा महसूस होता है जैसे वो सितारे को कंट्रोल कर रहा हो, हालांकि वो जादूगर इस चीज से नावाकिफ होता है, या वाकिफ भी हो कि वो गैरुल्लाह की परस्तिश और इबादत कर रहा है। सितारों की इबादत करने का अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया हमें, हमें अपनी इबादत अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया है। चुनांचे इसके नतीजे में जब वो सितारों को आवाज देता, पुकारता, उनके सामने सजदा करता है, सब कुछ करता है, तो फिर इसके नतीजे में शैतान उस जादूगर के ताबे हो जाते हैं, और फिर जादूगर ये सोचता है कि सितारों की मदद से उसकी मदद हो रही है, सितारों की मदद से उसकी मदद हो रही है, और ये तमाम सब चीज़ें बहरहाल कुफ्र के ऊपर मबनी हैं, और ये तरीका भी शिर्किया है, और अल्लाह तबारक व तआला हमें इससे महफूज रखे, आमीन।
सातवां तरीका तावीज का तरीका है, तावीज और गंडों और पलीतों का तरीका है। वो कैसा होता है, अब इसकी भी तफसील है। जादूगर किसी बच्चे को, नाबालिग बच्चे को तलब करता है। जो नाबालिग बच्चा बेवजू हो, फिर उसके बाएं हाथ की हथेली पर एक चौकोर लाइन बनाता है, एक चौकोर यू लाइन मुरब्बा की शक्ल में बनाता है, और उस मुरब्बा के शक्ल के इर्द गिर्द जादूगर के शिरकिया कलिमात लिखता है, या बद्दू या फद्दू या कद्दू या नद्दू, पता नहीं क्या क्या होते हैं शिरकिया कलिमात, खरीद किस्म के लोग इस तरह से लिखते हैं, और ये कलिमात मुरब्बा के चारों कोनों पर लिखे जाते हैं, और उस मुरब्बा नुमा शक्ल के अंदर बच्चे की हथेली में तेल डाल दिया जाता है, और नीले रंग का कोई फूल या तेल या और नीले रंग की रोशनाई रखता है। फिर जादू के दूसरे वज़ाइफ एक लंबे कागज के ऊपर अलहदा अलहदा हरफों में लिखता है, फिर ये कागज छाते की तरह बच्चे के चेहरे पर रख देता है, यानी बच्चे की चेहरे पर वो कागज ऐसा छतरी की तरह लटका देता है, और एक टोपी पहना देता है ताकि वो कागज नीचे न गिरे, और वो कागज उसके ऊपर सर के ऊपर रुका रहे। फिर किसी भारी भरकम मोटा कंबल उम्बल कपड़ा होता है जो उस पर उड़ा दिया जाता है, लपेट दिया जाता है। अब इस हाल पे बच्चा सिर्फ अपने हथेली ही को देख सकता है, आंख बंद होती है तो अपनी हथेली जो काले रंग पे नीली रंग में रोशनाई में है चौकोर, उसी को देख सकता है। फिर जब थोड़ी देर के बाद में यह जादू मंत्र अपना शुरू करता है, तो उस बच्चे को अपनी हथेली के ऊपर कोई चीज हरकत करती हुई कोई नजर आती है, कोई साया नजर आता है, तो वो उससे पूछता है कि तुझे कुछ नजर आ रहा है, तो वो बच्चा कहता है कि एक मर्द नजर आ रहा है, तो जादूगर कहता है कि उससे कहो कि तुम्हें पीर साहब यूं यूं कह रहे हैं, उससे कहो कि तुम्हें पीर साहब ये करने के लिए कह रहे हैं, तो वो सूरत अहकाम की फिर वो जो शक्ल नजर आती है, जो अहकाम जो उसको आर्डर्स मिलते हैं उसके ऊपर वो शक्ल वो सूरत जो यहाँ नजर आती है वो करने लगती है। और वो आम तौर पर ये तरीका कोई चीज़ गायब हो गई तो उसमें इस्तेमाल किया जाता, हमने भी ये किया है, जब हम नाबालिग थे हम मदरसे में पढ़ते थे पीर साहब के यहाँ, तो बाकायदे ये अंगूठियों में उंगलियों में रोशनाई लगा करके और चादर ओढ़ा करके, और हमें ये कहा जाता देखो तो हमें तो कुछ नहीं नज़र आया, हमें अल्लाह के सब कुछ नज़र नहीं आया, अपने ही शक्ल उस काली में नज़र आती थी। तो बहरहाल इस तरह की हरकतें करके कहते हैं नाम निकाल रहे हैं, चोर पकड़ने के लिए नाम निकाल रहे हैं, तो और ये तरीका भी मुकम्मल तौर पर कुफ्रिया और शिरकिया तरीका है। आखिरी तरीका आठवां तरीका मैं आपको बताऊं, अलामात और निशानियों का तरीका कहलाता है, अलामात और निशानियों का तरीका कहलाता है। ये कौन सा तरीका होता है, ये तरीका होता है इस तरीके में जादूगर मरीज का कपड़ा या और कोई चीज लेता है, मसलन रूमाल है, पगड़ी है, कमीज है, बनियाइन है, टोपी है, या ऐसा कपड़ा जो उसके पसीने से जिसमें उसका पसीना कम से कम लग गया हो, फिर वो उसमें गिरह लगाता है और चार उंगलियों के बराबर उसकी पैमाइश करता है, चार उंगलियों कपड़ा मंगाता है और चार उंगलियों के बराबर उसको नाप करके उसमें गिरह लगाता है, और उसको मजबूती से पकड़कर बुलंद आवाज से ऊंची आवाज से सूरह तकासुर पढ़ता है, मुत्तकासुर बड़ी जोर से ये पूरी सूरत वो पढ़ता है, या कोई छोटी सी सूरत मतलब कुल अल्लाह या इन्ना तोना या इज़ा जा रसूलल्लाह पढ़कर फिर नहायत ही आहिस्ता चुपकी आवाज से वो शिरकिया कलिमात पढ़ता है। अब इसके बाद वो पब्लिक जो देखती है माशाल्लाह कुरान शरीफ हजरत पढ़ रहे हैं, पीर साहब कुरान पढ़ के इलाज कर रहे हैं, लेकिन वो चुपके से शिरकिया कलिमात पढ़ता है। उसके बाद जादूगर जिन्न को हाजिर करता है, तो मरीज के मरद का सबब देखें, अब यहां पे टेक्निक देखें थोड़ी सी तवज्जो चाहूंगा आप। चार अंगुल नाप के उसने गिरह लगाई है ना, अब ये तमाम सब करके जिन्न को हाजिर किया उसने, अब मरीज जो है मरीज के मरद का सबब अगर जिन्न है, अगर शैतान की वजह से वो आदमी मरीज है, तो जो उसने नापा है पैमाइश की है उस जादूगर ने, तो उस जिन्न से कहता है कि चार अंगुल इसको छोटा कर दे, इसको क्या कर दे, चार अंगुल जो हमने चार अंगुल गिरह लगाई है ये चार अंगुल छोटा कर दे, और अगर नजरे बद लगी है उसके ऊपर और इसकी वजह से बुरी नजर किसी को लगी उसकी वजह से वो मरीज बीमार है, तो वो जिन्न से कहता है कि इसको थोड़ा लंबा कर दो, इसको थोड़ा लंबा कर दो, और अगर कोई न नजर लगी है न जिन्नाती कोई बीमारी है बल्कि अंदरूनी कोई जिस्मानी बीमारी है, हकीकी बीमारी है, डॉक्टरी बीमारी है, तो वो उस जिन्न से कहता है कि इसको इसी हालत के ऊपर छोड़ दो, रहने दो, इसको ना छोटा करो ना बड़ा करो।
फिर दोबारा अब वो बात हो गई उसकी और जिन्न की, और कोई नहीं देख रहा, जाहिर है। फिर वो जादूगर दोबारा उस कपड़े को नापता है उस जिस्म पर। बाद लोग होते हैं भाई, कहते काला धागा लाओ, पीला धागा लाओ, ऐसा भी होता। धागे नापते हैं ना, सर से पैर तक हाफिज जी लोग नापते हैं, कितने सर से अंगूठे से लेके पैर तक नापते हैं और गिरह लगाते हैं। वो शैतान को वही कहते हैं कि अगर इसके ऊपर तो जिन्न है तो इस धागे को छोटा कर दे, और अगर इसको नजर लगी है तो इस धागे को थोड़ा बड़ा कर दे, और अगर इसको इसको कुछ नहीं है तो इसको छोड़ दे इसकी हालत में। तो फिर उसको नापता है। अब अगर नजर वगैरह लगी है तो जाहिर है वो धागा लंबा शैतान ने कर दिया है तो वो देख लेगा, कहेगा इसके ऊपर नजर लगी है, और अगर छोटा कर दिया तो कहेगा इसके ऊपर जिन्न है। बाद लोग ऐसे भी होते कहते हैं इसके ऊपर जिन्न है, देखो हमने नापा है ये जिन्न है। और अगर कुछ नहीं है, ऐसी हालत में है सादा, तो वो ये कहता है कि इसको कोई अंदरूनी बीमारी है, डॉक्टर के पास ले जाओ, इसको इलाज करवाओ, इलाज करवाओ वहां पे। तो अब लोग पब्लिक ये समझती है कि तो बड़े पहुंचेले बाबा है भाई, अरे सिर्फ नाप करके धागा ये बतलाते हैं कि इसके ऊपर जिन्न है या इसके ऊपर नजरे बद लगी है या इसको कोई अंदरूनी बीमारी है, बस तो वहीं शुरू हो जाते हैं गुमराहियत। तो इस तरह का ये निशानी अलामती तरीका है, ये तो ये 8 तरीके हैं। इसमें कौन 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 सी चीजें कुफ्र और हराम की हैं मैं आपको बताऊं। नंबर 1, बुलंद आवाज से कुरान पढ़कर मरीज को धोखा इसमें देना, और वो मरीज ये ख्याल करे कि जादूगर तो कुरान पढ़ रहा है, कुरान से इलाज कर रहा है, तो ये एक किस्म से ये धोखा देना है, हालांकि वो जादूगर आहिस्ता आहिस्ता तिलिस्म पढ़ता है, जादू पढ़ता है। नंबर 2, इसमें जिन्नों से मदद मांगी जाती है, उस जिन्न को हाजिर करने के लिए उसको आवाज दी जाती है, पुकारा जाता है, और अल्लाह के सिवा किसी को पुकारना ये सरासर क्या है, शिर्क है, शिर्क अजीम है, बल्कि बहुत बड़ा ये शिर्क है। और नंबर 3, जिन्नों में आमतौर पर झूठ होता है, जिन आमतौर पर झूठ बोलते हैं, कभी कभी वो सच बोल देते हैं लेकिन आमतौर पर झूठ बोल देते हैं। शैतान कहाँ सच बोलेगा, वो झूठ बोलेगा, कभी उसको कोई बीमारी ना हो और वो कह दे इसको बीमारी है, फलाने ने जादू डाला है, तो खामखा के झगड़े हो जाते हैं, इस ताल्लुक से कि नहीं होते। तो इस तरह से ये इसके अंदर जो है क्या कहते हैं, एक किस्म की एक किस्म का धोखा है, एक किस्म का फरेब है। तो मेरे अजीज मेरे दोस्त, इसके अलावा भी जादूगरों के और भी तरीके जिन्न के हाजिर करने के हैं। मैंने ये 8 तरीके आपके सामने बयान किए हैं। अल्लाह ताला से हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इसके करने की तौफीक ना अता फरमाए, और ना हमें किसी से करवाने की तौफीक अता फरमाए, और ना हमें इन तमाम सब झमेलों में जो है अल्लाह तबारक ताला डाले, अल्लाह हमें इससे महफूज रखे। आखिर में चलते चलते मैं 5 मिनट में जादूगर की पहचान बताकर अपनी बात को मैं खत्म करना चाहता हूँ, और मजीद तफसीलात इंशाअल्लाह तबारक ताला मैं आगे रखूंगा। जादूगर की को आप कैसे पहचानेंगे कि ये जादूगर है, उसकी क्या पहचान? नंबर 1, अगर जो निशानियां मैं बता रहा हूं, तकरीबन मैं 13 निशानियां बताऊंगा, इन 13 निशानियों में से कोई भी एक निशानी अगर किसी के अंदर भी पाई गई, चाहे वो अपने आप को डॉक्टर कहे, चाहे अपने आप को बहुत बड़ा पीर कहे, बड़े बड़ा मुत्तकी कहे, मस्जिद का नमाजी कहे, वली अल्लाह का दावा करे, इन 13 में से अगर एक भी पाई गई तो ये समझ लो ये जादूगर, उससे बचो और अपने ईमान की खैर मनाओ, सलामती की खैर मनाओ। नंबर 1, मरीज से अगर कोई जिसके पास आप इलाज के लिए गए, मरीज से अगर उसका नाम या उसके माँ का नाम दरियाफ्त करे, तो यूं समझ लो कि ये जादूगर। अब आप ये ना सोचें कि डॉक्टर साहब के पास गए, डॉक्टर साहब ने पर्ची निकाली और कहा प्लीज जरा व्हाट इज योर नेम, आप नाम बताएं जरा प्लीज, और आप पर्ची लिखने के लिए दवा देने के लिए उसने बेचारे नाम लिखा, आप भागा है, नहीं नहीं तू मेरा नाम पूछ रहा है, रब्बानी साहब ने कहा नाम पूछे तो जादूगर है, ऐसी बात नहीं है भाई। आपका नाम, आपकी माँ का नाम, खासतौर से ये 2 चीजें पूछते हैं जादूगर, या लड़की का नाम, लड़की का माँ का नाम पूछते हैं, ये ज्यादा होता है। तो आपका नाम, आपकी माँ का नाम पूछे अगर, तो जो समझो जादूगर है। इसी तरह से नंबर 2, मरीज की कोई चीज वो आदमी तलब करे, मसलन कपड़ा, टोपी, रुमाल, बनियान, बाल, पलकें, कोई भी चीज इस्तेमाल जो वो करता है, कि कोई भी इस्तेमाल की हुई चीज उसकी हमारे पास लेके आओ, तलब करो, तब फिर हम इलाज करेंगे, यूं समझ लो ये जादूगर है, यूं समझ लो ये जादूगर। नंबर 3, किसी खास किस्म का जानवर तलब करे, लाल रंग का, पीले रंग का, सफेद रंग, गाय, बैल, भैंस, ये लाओ, तो यूं समझ लो, ताकि वो अल्लाह के अलावा किसी गैर के नाम पे ज़बह करे, फिर उसका खून मरीज के मकाम के ऊपर लगाए, और फिर उस जानवर को किसी वीराने में फेंकने का हुक्म दे, तो यूं समझ लो कि ये जादूगर है, इससे बचो। नंबर 4, तिलिस्म लिखे, यानी टेढ़ी मेढ़ी लकीरें लिखे, खींचे,
जो किसी की समझ में ना आए, ऐसे हरूफ लिखे। और हमने कईयों ताबीदें अल्लाह की कसम यहाँ सऊदीया में, यहाँ हमारे जो इख्वान आते हैं, जो अल्लाह ताला उन्हें किताब और सुन्नत की रहनुमाई अता फरमाता है और सही रास्ते के ऊपर आ जाते हैं और सही अकीदे के ऊपर आ जाते हैं, तो उनकी ताबीदें जब हम काट के देखते हैं तो उसमें टेढ़ी मेढ़ी लकीरें होती हैं ऐसी, या बद्दू या फद्दू या कद्दू या मद्दू, पता नहीं क्या क्या लिखा रहता है, और कहते ये फरिश्तों के नाम है, ये फलाने के नाम है, ये फलाने के नाम, नऊज़ बिल्लाह, इस तरह के लिखे भी होते हैं। तो टेढ़ी मेढ़ी लकीरें, टेढ़े मेढ़े हरूफ, जो कुछ पता ना चले तो यूँ समझ लो ये तिलिस्म है, ये जादू है, इससे बचने की कोशिश करें। नंबर 5, ऐसे वजीफे पढ़े वो जादूगर, वो आदमी, वो पीर, जो किसी की समझ में ना आए, पता ही नहीं चल रहा है क्या पढ़ रहा है वो, तो समझ लो ये जादूगर है, पता ही नहीं चल रहा है क्या पढ़ रहा है वो, जादूगर है वो। नंबर 6, मरीजों के ऊपर पर्दा डाल देना, मरीजों के ऊपर पर्दा डाल दे, ऐसा पर्दा जिसमें खाने बने हों, चौकोर खाने बने हों, और खानों में कोई हरूफ या नंबर लिखे हों किसी किस्म के, जैसे मैंने अभी आपको बताया ये पंतूरा चस्तूरा जो हमारे मुल्कों में चलते हैं, नंबर बने, ऐसे चादर उस मरीज के ऊपर डाल दे, तो ये समझ लो ये जादूगर है। नंबर 7, मरीज को जादूगर किसी खास मुद्दत तक लोगों से अलग रहने का हुक्म दे, कितने मुद्दत तक, 30 दिन तक, 40 दिन तक, 20 दिन तक, 1 हफ्ते तक किसी से ना मुलाकात करो, किसी से ना मिलो, बल्कि एक कमरे में बैठो जहां सूरज की रोशनी ना पहुंचती हो, ऐसे कमरे में बैठो जहां सूरज की रोशनी ना पहुंचती हो। जाहिर है आदमी इतने दिन तक अपने कमरे में बंद रहेगा तो 5 वक्त की नमाजें कहां जाएंगी उसकी, सोचो, हराम काम है नहीं ये, किस तरह से करवा रहा है शैतान, देखो, और घर में इलाज कर रहा हूं, तो ये ऐसा समझो ये जादूगर। नंबर 8, मरीज से इस बात का मुतालबा किया जाए कि एक खास मुद्दत तक पानी को न छुए, पानी को हाथ ना लगाए, अब पेशाब करेगा तो क्या करेगा, संडास करेगा तो क्या करेगा भाई, कैसे सफाई करेगा, अगर जुनबी हो गया तो क्या करेगा। तकरीबन 40 दिन की मुद्दत ये दी जाती है, तो ये तमाम अगर पानी वगैरह ना छूने का हुक्म दे तो यूं समझ लो कि ये जादूगर जिस जिन्न से, एक मालूमात की चीज मैं आपको बता दूं, पॉइंट नोट करें आप ये, कि अगर पानी वगैरह न छूने का या अंधेरे में रहने का हुक्म दे वो, तो यूं समझ लो कि ये जादूगर जिस जिन्न से काम लेता और करवाता है वो जादूगर क्रिश्चियन है, नसरानी, क्योंकि अक्सर ऐसे लोग जिन क्रिश्चियन नसरानी पानी नहीं लेते हैं, जिन लोग। नंबर 9, मरीज को कुछ चीजें जमीन में दफन करने के लिए दी जाएं, कोई चीज हो कह ले जाओ फलाने जगह दफन कर दो, फलाने जगह दफन करो, फलाने बाग में दफन कर दो, फलाने के घर के दहलीज पे दफन कर दो, फलाने के पिछवाड़े दफन कर दो, फलाने के बाग में दफन कर दो, फलाने के पेड़ के नीचे दफन कर दो, गरज कोई भी चीज हो वो कह ले जाके दफन कर दो, तो यूं समझ जाओ क्या है ये जादूगर है, ये जादूगरों का मामला कर रहा है ये। नंबर 10, मरीज को कुछ बत्तियां दी जाएं, पलीते दिए जाएं, जिनको वो जलाकर उनकी धुनी ले, पलीते दिए जाएं कागजों के, कपड़ों के, और कहे इसको सुबह शाम या रात को इतने बजे घर में धुनी देना, धुएं देना। नंबर 11, जादूगर ऐसे अल्फाज गुनगुनाए या पढ़े जिनको समझा ना जा सके। नंबर 12, कभी ऐसा भी होता है कि मरीज के बतलाने से पहले ही जादूगर मरीज को जैसे ही देखता है उसके मुतालिक बताना शुरू कर देता है कि तेरे अंदर ये बीमारी है, तू कौन है, तू कहां से आया है, तुम फला जगह से आया हो, तुम फलाने के बेटे हो, फलाना है, तुम्हें कौन सी बीमारी लगी हुई है, वगैरह वगैरह, तो यूं समझ लो ये जादूगर है, ये कोई वली नहीं है, ये शैतान है, या मुत्तकी परहेजगार नहीं है, भले वो वलायत का डंका पीटा पीट रहा हो अपने आप को, क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई भी गैब की बात, छुपी हुई बात नहीं जानता है। नंबर 13, मरीज के लिए जादूगर अलग अलग हरफों में तावीज लिखे, अलग अलग शीन, काफ, बे, अलिफ, तो, नून, मीम, इस तरह से अलग अलग हरफों में तावीज लिखे, गिनतियों में तावीज लिखे, तो ये समझ लो कि ये, या किसी तश्तरी के ऊपर लिख करके दे, शीन, काफ, नून, मीम, ताकि मरीज इसको घोल करके पिए या धो करके इसको पीता रहे, तो यूं समझ लो ये जादूगर है। अलग अलग हरूफ में, बात याद रखो किसमें, अलग अलग हरूफ में किसी तश्तरी, किसी प्लेट पर, किसी की भैंस दूध नहीं देती तो हमारे यहाँ क्या करते मालूम है, कोरी किस्म की प्लेट लाते हैं मट्टी की, और उस पर शीन, काफ, मीम, पता नहीं कैसे उसे कहते हैं जाफरान की पत्ती, उसे लिख के घारी में लटका दो तो दूध देने लगती है भैंस, वो भैंस दूध नहीं देती है, और इस तरह से शिर्क करवाते हैं कभी, तो यूं समझ लो ये जादूगर है। और अगर ये तमाम बातें आपको मालूम हो जाएं
ایسے آدمی میں تو اللہ کے لیے, اور آپ کو یقین آ جانا چاہیے کہ یہ جادوگر ہے, تو اللہ کے لیے خبردار رہیے, ایسے لوگوں سے دور ہو جائیں اور ان کے قریب بھی نہ جائیں, ورنہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان آپ کے اوپر سچا نہ آ جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اتا کاہنا فصدقہ بما قال بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد, کہ جو کسی کاہن یا جادوگر کے پاس گیا اور اس نے کسی چیز کی تصدیق کی, سچ اس کی بات کو سچ مان لیا, تو یقیناً اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا. اللہ تعالی ہمیں اس شر سے محفوظ رکھے. اسلام میں جادو کی حیثیت یوں سمجھ لو, جادو کا وجود ہے لیکن جادو کا سیکھنا یا سکھانا یا کرنا یہ اسلام میں حرام ہے. یہ دوسرا مسئلہ, کیا جادو کو جادو کے ذریعے کاٹنا جائز ہے؟ ہرگز نہیں, جادو کو جادو سے کاٹنا حرام ہے. تیسرا مسئلہ, کیا جادو سیکھنا جائز ہے؟ ہرگز نہیں, حرام ہے جادو کا سیکھنا. چوتھا مسئلہ, کیا اگر کوئی جادوگر ہو تو اسلام میں اس کی سزا کیا ہے؟ اسلام میں اس کی سزا قتل مقرر کی ہے کہ اگر کوئی جادوگر ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے, اس کے وجود کو اس دنیا سے ختم کر دیا جائے کیونکہ وہ فتین ہے. پانچویں چیز, کرامات اور معجزہ اور جادوگر, اس کے اندر فرق ہوتا ہے. معجزہ یہ اتفاقی طور پر اللہ وحدہ لا شریک اپنے نبیوں کے ہاتھوں کے اوپر ظاہر کرتا ہے, اور کبھی کبھی نبیوں کو بھی پتا نہیں ہوتا ہے کہ ان کے ہاتھوں پر یہ معجزہ ظاہر ہونے والا ہے. یہ بات نمبر ایک. نمبر دو, کرامت, اس کا ظہور, کرامتوں کا ظہور اللہ کے دوستوں سے ہوتا ہے, اور یہ بھی کرامت اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے جو اس کے خاص دوستوں کے اوپر مہربانیوں کے عوض میں ہوتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کے ہاتھوں پر اس کو ظاہر فرماتا ہے. اور شعبت بازیاں جو ہوتی ہیں اور جو یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ فاسق و فاجر کے ہاتھوں کے اوپر, بے نمازی بدعقیدہ لوگوں کے ہاتھوں پر ظاہر ہوتی ہیں. یہاں پر ایک شبہ میں آپ کو بتاؤں, بعض لوگ یہ کہتے ہیں, بعض لوگوں کے ذہنوں, اور آخری بات میں ختم کر رہا ہوں, بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جناب علی فلانا آدمی بدعتی ہے, فلانا آدمی خبر پرست ہے, فلانا آدمی بے نمازی ہے, فلانے مجذوب ہیں, فلانے لنگوٹی شاہ ہیں, رنگیلے شاہ ہیں, ننگے بابا ہیں, برہنہ پیر ہیں, فلانے ہیں, ہاتھ بڑھاتے ہیں تو جلیبی آ جاتی ہے, جیب میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو خوشبو نکلتی ہے, فلانے کو روپیہ ادھر سے مٹی اٹھاتے ہیں تو سونا ہو جاتا ہے, یہ تمام سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ تمام سب چیزیں ظاہر ہوتی ہیں, تو ہم اس سلسلے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ یہ ایک شبہ ہے. اس کا جواب میں آپ کو بتاؤں, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں بے شرع آدمی, بے شرع شریعت سے ہٹ کر کے عقیدہ, عمل, اخلاق کسی بھی اعتبار سے اگر وہ ناقص ہے, بے شرع ہے وہ, اگر وہ آسمان کے اوپر پر لگا کے اڑ رہا ہو تو وہ شیطان ہے. وہ کیا ہے؟ شیطان ہے. وہ اللہ کا ولی اور اللہ کا دوست نہیں ہو سکتا ہے. اب کبھی کبھی بدعتی, مشرق, قبر پرست لوگوں کے ہاتھوں پر بعض چیزیں ظاہر ہوتی ہیں جسے وہ لوگوں میں کرامت کے نام سے بیان کرتے ہیں. اس کا کیا جواب ہے اور اس شبہ کا کیا رد ہے, یہ میں آپ کو دو لفظوں میں آپ کو بیان کروں, کہ یہ سمجھ لیں کہ شیطان ان کے ہاتھوں پر یہ تمام سب چیزیں ظاہر کرواتا ہے تاکہ لوگ ان کے ان خرافات, شرکیہ اور بدعقیدگی کو اپنا مرعوب ہوں ان کے ان عملوں سے, اور انہیں دیکھ کر کے ان سے عقیدت و محبت کریں, اور جیسا وہ کہہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں اسی طرح عوام پبلک کرے اور اس طرح سے گمراہ ہوں. سمجھ آئی آپ کو؟ یہ شیطانی اعمال ہوتے ہیں جو ان فاسق و فاجر قسم کے لوگوں کے ہاتھوں کے اوپر ظاہر ہوتے ہیں. یہ تو نہ کرامت ہے اور نہ ہی کوئی معجزہ, معجزہ تو خیر ہی نہیں ہے, کوئی کرامت نہیں. آئی بات سمجھ میں؟ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کو قرآن و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.